दोस्तों, बदलता मौसम कई लोगों के लिए कई सारी परेशानियां लेकर आता है। बदलता मौसम अपने साथ साथ खांसी, जुकाम, एलर्जी जैसी बीमारियों को लेकर आता है। कई लोग तो इतने कमज़ोर होते हैं कि मौसम के बदलाव के साथ ही खांसी, जुकाम, एलर्जी के शिकार हो जाते हैं। लेकिन यह स्थिति और भी ख़राब हो जाती है जब लगातार छींकों की शुरुआत हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, कई लोग मौसम के बदलाव के साथ ही लगातार छींकों जैसी परेशानी से ग्रस्त हो जाते हैं। तो यह स्थिति काफ़ी परेशान करने वाली होती है। यदि आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपको बदलते मौसम के साथ में लगातार छींकें आनी शुरू हो जाती है, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, बदलता मौसम उन लोगों को पहले चपेट में लेता है जिनकी इम्यूनिटी सिस्टम काफ़ी कमज़ोर होता है, जिनकी रोग प्रतिरोधक प्रणाली काफ़ी कमज़ोर होती है। तो बदलते मौसम के साथ यदि आप बार बार खांसी, जुकाम, छींकों से परेशान हो जाते हैं तो आपको अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने की आवश्यकता है। तो आज इस वीडियो में हम बदलते मौसम और छींकों की परेशानी को आसानी से दूर करने वाले घरेलू उपायों के बारे में जानकारी शेयर करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं और जानते हैं साधारण छोटे छोटे लेकिन प्रभावशाली उपायों के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहला उपाय है मेथी के बीज। जी हाँ दोस्तों, मेथी के बीज में भरपूर मात्रा में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं और साथ ही साथ मेथी के बीज एलर्जी के लिए भी काफ़ी फायदेमंद माने जाते हैं। तो इसके लिए आपको चाहिए 2 चम्मच मेथी के बीज। 2 चम्मच मेथी के बीज लीजिए और इसे थोड़े से पानी में उबाल लीजिए और फिर इसे गुनगुना ही दिन में 2 बार इस पानी को आप पी लीजिए। नियमित रूप से इसका प्रयोग आपको बदलते मौसम से होने वाली परेशानियों से तो बचाएगा ही और बार बार आने वाली छींकों को भी दूर करने में आपकी मदद करेगा। अगला उपाय है अदरक। अदरक में प्राकृतिक रूप से एंटीबैक्टीरियल गुण और एंटीसेप्टिक्स गुण पाए जाते हैं और साथ ही साथ अदरक में एलर्जी को दूर करने के भी अद्भुत गुण होते हैं। तो अदरक के छोटे से टुकड़े को काट लीजिए और इसे फिर पानी में डालकर उबाल लीजिए और फिर इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर आप दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन कीजिए। ये काफ़ी कारगर उपाय है। नियमित रूप से इसका उपाय आपकी खांसी को दूर करेगा, आपकी एलर्जी को दूर करेगा और साथ ही साथ छींकों में भी आपको आराम पहुंचाएगा। अगला उपाय है काली मिर्च। जी हाँ दोस्तों, आपके रसोई घर में मिलने वाली छोटी सी काली मिर्च बेहद प्रभावशाली उपाय है। काली मिर्च को आपको पीस लेना है, इसका पाउडर बना लेना है और फिर 1 कप गुनगुने पानी के साथ मिलाकर दिन में 2 से 3 बार इसको आपको सेवन करना है। स्वाद के लिए आप इसमें शहद भी मिला सकते हैं। शहद काफ़ी फायदेमंद होता है जुकाम, खांसी और एलर्जी के लिए, तो आप शहद मिलाकर ही इसका उपयोग करें। और दोस्तों, अगला उपाय है सौंफ। जी हाँ दोस्तों, यदि आप लगातार छींकों से परेशान हैं तो आपको चाहिए कि आप 1 कप पानी में 2 चम्मच सौंफ मिलाइए और फिर इसे उबाल लीजिए और फिर इसे आपको ढक कर रख देना है। थोड़ी देर बाद जब ये ठंडा हो जाए तब इसे आपको छान लेना है और फिर दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन करना है। नियमित रूप से सौंफ के पानी का सेवन आपकी एलर्जी को, जुकाम को, खांसी को और छींकों को दूर करने में मदद करता है। और दोस्तों, अगला उपाय है लहसुन। यदि आप लहसुन का प्रयोग करते हैं तो ये काफ़ी प्रभावशाली उपाय हो सकता है। लहसुन की 3 से 4 कलियां आपको लेनी है और इसे मसल कर, कूट कर, थोड़ा दरक कर इसको आपको एक साफ कपड़े में डाल लेना है और फिर इसके बाद में आपको इसे सूंघना है। लगातार नियमित रूप से दिन में 3 से 4 बार इस प्रयोग करने से बंद नाक खुल जाती है। साइनस की प्रॉब्लम भी काफ़ी हद तक दूर हो जाती है। इसके द्वारा आप आसानी से सांस ले पाते हैं और छींकों की समस्या भी धीरे धीरे दूर होने लगती है। अगला उपाय है संतरा या फिर नींबू। जी हाँ दोस्तों, विटामिन सी एलर्जी के लिए एक रामबाण औषधि माना जाता है। तो खाना खाने के बाद आप संतरे का जूस पी सकते हैं या फिर नींबू पानी का भी सेवन कर सकते हैं। नियमित रूप से संतरे का जूस या फिर नींबू पानी का प्रयोग आपको खांसी, जुकाम से तो राहत प्रदान करता ही है, साथ ही साथ छींकों की परेशानी से भी आपको दूर रखने में मदद करता है। तो ये थे कुछ घरेलू उपाय जो आपको छींकों से, जुकाम से, खांसी से राहत प्रदान करते हैं। आप भी इन्हें आजमा कर देख सकते हैं। इसका कोई नुकसान नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो ज़रूर करके देखिए इन उपायों को और बदलते मौसम से होने वाली परेशानियों से छुटकारा पाइए। तो बस इस वीडियो को यहीं विराम। दोस्तों, यह वीडियो, यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो, ये रेमेडीज़ आपको अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए और यदि आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम लेकर आते हैं आपके लिए तरह तरह की धार्मिक जानकारियाँ, होम रेमेडीज, होम टिप्स और टेक्निकल नॉलेज। तो सब्सक्राइब करने पर आपको हमारे नए वीडियोस की अपलोड्स लगातार निरंतर मिलती रहेगी। तो कृपया चैनल
सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करने के तुरंत बाद घंटी के बटन पर अवश्य क्लिक कीजिए। तो एक नया वीडियो, एक नई जानकारी लेकर मैं आपका दोस्त नरेंद्र अग्रवाल फिर मिलूंगा। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक्स। जय श्री राम, जय हनुमान।